आज हम पुरानी खांसी और जो धसके वाली खांसी होती है, रात के टाइम अक्सर बड़े लोगों को होता है, उसके लिए दो ऐसे सिरप के नाम बता रहे हैं। एक है रेसुवास के नाम से आता है, डॉक्टर रेड्डी कंपनी का आता है, और एक है रैपिटस के नाम से है, ये मैक्लोड्स कंपनी का है। दोनों में से कोई सा भी एक सिरप लेना होता है, और ये सिरप है आपका 10-10 ml दिन में 3 बार लेना है। 10-10 ml दिन में 3 बार खाना खाने के बाद लेना है, और ये सिरप बेस्ट है, दोनों ही कोई सा भी एक लेना है। और आप लोग प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब भी कीजिएगा आगे ऐसे वीडियो आने के लिए।